सूखी खांसी ने रात की नींद छीन ली है। एक बिल्कुल आयुर्वेदिक उपाय जो आपके घंटों में खांसी को दूर भगाएगा। खांसी को कंट्रोल करना मुश्किल नहीं है, बस तरीका सही होना चाहिए। सिर्फ एक चुटकी सेंधा नमक लेना है और आधा स्पून शहद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये जो मिश्रण है बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह धीरे धीरे आपको इसे चाट लेना है। जैसे ही ये मिश्रण गले को कोट करता है तो तुरंत गले का जो इरिटेशन होता है वो काम हो जाता है। लास्ट में 1 गिलास गुनगुना पानी पीना भूलना नहीं है, ये बिल्कुल मस्ट है। जो गले का ड्राइनेस होता है वो कम हो जाता है। आपको अगर सूखी खांसी है तो दिन में 2 टाइम ये उपाय करना है, तुरंत आराम मिलेगा। 3 दिन में ही फर्क नजर आने लगेगा, पूरी तरह से आपकी सूखी खांसी गायब होगी। ये आयुर्वेदिक फॉर्मूला जरूर ट्राई करें और ऐसे ही बेस्ट घरेलू उपाय के लिए मुझे फॉलो करना ना भूलें।